अरे लकड़ी वाले भाई घर पर हो क्या? जरा इस लकड़ी को साफ करके मेरे पति का नाम लिख दो। मुझे मेरे पति को बर्थडे पर सरप्राइज गिफ्ट देना है। अरे टुन टुन मौसी, ये लकड़ी तो पूरी तरह से खराब है। अरे नहीं चमन भाई, तुम इसे ठीक कर दो। अगर तुम्हें विश्वास नहीं होता है तो रुको, मैं अभी लकड़ी तोड़ कर दिखाता हूँ। ये देखो टुन टुन मौसी, ये लकड़ी तो अंदर से पूरी तरह सड़ और गल चुकी है। मैं तुम्हारे लिए अभी जाकर इससे भी अच्छी लकड़ी बनाकर लाता हूँ। अरे दोस्तों, मैं टुन टुन मौसी को बहुत अच्छे से जानता हूँ। आजकल के रिश्तों में तो आए दिन झगड़े होते रहते हैं, और एक ये हमारी टुन टुन मौसी है जो कि बहुत गरीब होने के बावजूद भी अपने पति को बर्थडे पर सरप्राइज गिफ्ट देना चाहती है। तो फिर मैं टुन टुन मौसी के उस सपने को कैसे तोड़ सकता हूँ? और तुम तो जानते ही हो कि इतना अच्छा जीवन साथी हर किसी को नहीं मिलता है। अगर भगवान ने उनको ये खुशी दी है कि वह अपने पति को बर्थडे पर सरप्राइज गिफ्ट दे, तो मैं उनसे ये खुशी कैसे छीन सकता हूँ? अरे भाई, तू फ्री में मेहनत करके सभी की मदद करता है, फिर भी ये लोग तुझे लाइक और सब्सक्राइब नहीं करेंगे। अरे भाई ऐसी बात नहीं है, ये लोग तो बहुत अच्छे हैं। ये तो मेरे बिना कहे ही मुझे लाइक और सब्सक्राइब कर देंगे।